शदीद नज़ला, शदीद ज़ुकाम, मुसलसल छींकें और खड़खड़ाहट वाली खांसी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर बशीर ख़ान यूसुफ़ज़ई का सलाम पहुँचे। शदीद नज़ला, शदीद ज़ुकाम, मुसलसल छींकें और खड़खड़ाहट वाली खांसी, जिसके साथ आँखों से भी पानी आना शुरू हो जाए और ख़ुसूसन नाक से जो पानी आता है वो ख़राशदार होता है, नाक को ज़ख्मी कर देता है और जिसके साथ मरीज़ों के अंदर फिर भूख भी ख़त्म हो जाती है। तो ऐसे लोगों के लिए एलमसिपा इस्तेमाल की जा सकती है, जो कि बड़ी बेहतरीन दवा है। और ख़ुसूसन छोटे बच्चों के पेट के गैस के लिए भी एलमसिपा का इस्तेमाल बहुत मुफीद रहता है। अपनी सेहत का बहुत सारा ख्याल रखिए। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।